बच्चों, आज हम आपको बताएंगे पक्षियों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में स्पेलिंग के साथ। आप हमारे साथ बने रहे और जाने पक्षियों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में फोटो के साथ। PIGEON पिजन। बच्चों, पिजन को हिंदी में क्या कहते हैं? कबूतर। HEN बच्चों, hen को हिंदी में क्या कहते हैं? मुर्गी। HAWK हॉक। बच्चों, हॉक को हिंदी में क्या कहते हैं? बाज। EAGLE ईगल। बच्चों, ईगल को हिंदी में क्या कहते हैं? चील। CROW क्रो। बच्चों, क्रो को हिंदी में क्या कहते हैं? कौवा। BAT बैट। बच्चों, बैट को हिंदी में क्या कहते हैं? चमगादड़। SPARROW स्पैरो। बच्चों, स्पैरो को हिंदी में क्या कहते हैं? गौरैया। VULTURE वल्चर। बच्चों, वल्चर को हिंदी में क्या कहते हैं? गिद्ध। OSTRICH ऑस्ट्रिच। बच्चों, ऑस्ट्रिच को हिंदी में क्या कहते हैं? शुतुरमुर्ग। DOVE डव। बच्चों, डव को हिंदी में क्या कहते हैं? फाख्ता। MYNAH मैना। बच्चों, मैना को हिंदी में क्या कहते हैं? मैना। OWL आउल। बच्चों, आउल को हिंदी में क्या कहते हैं? उल्लू। SKYLARK स्काईलार्क। बच्चों, स्काईलार्क को हिंदी में क्या कहते हैं? चकता। WOODPECKER वुडपेकर। बच्चों, वुडपेकर को हिंदी में क्या कहते हैं? कठफोड़वा। KINGFISHER किंगफिशर। बच्चों, किंगफिशर को हिंदी में क्या कहते हैं? रामचिरैया। PARTRIDGE पार्ट्रिज। बच्चों, पार्ट्रिज को हिंदी में क्या कहते हैं? तीतर। STORK स्टॉक। बच्चों, स्टॉक को हिंदी में क्या कहते हैं? वगुला। QUAIL क्वेल। बच्चों, क्वेल को हिंदी में क्या कहते हैं? बटेर। COCK कॉक। बच्चों, कॉक को हिंदी में क्या कहते हैं? मुर्गा। SWAN स्वान। बच्चों, स्वान को हिंदी में क्या कहते हैं? हंस। CUCKOO कुक्कू। बच्चों, कुक्कू को हिंदी में क्या कहते हैं? कोयल। NIGHTINGALE नाइटिंगेल। बच्चों, नाइटिंगेल को हिंदी में क्या कहते हैं? बुलबुल।
PARROT पैरट। बच्चों, पैरट को हिंदी में क्या कहते हैं? तोता। PEACOCK पीकॉक। बच्चों, पीकॉक को हिंदी में क्या कहते हैं? मोर। DUCK डक। बच्चों, डक को हिंदी में क्या कहते हैं? बतख। बच्चों, अपने पक्षियों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में जाना और इस तरह के रोजाना वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे रोजाना आपको नए वीडियो मिलते रहे।